भाई तो चला गया। मतलब बहुत टाइम बाद आया, जितनी बार भी यहाँ पर आया मतलब बहुत अच्छा लगता है जिंदगी। मतलब अगर आप वर्कआउट वगैरह भी करते हैं, ज़रूरी नहीं आपको कुछ प्रॉब्लम हो या नहीं हो, आप अगर वर्कआउट करते हैं तो आपकी बॉडी नेचुरली कहीं ना कहीं सॉर मसल्स रहती है। आपको टाइम टू टाइम फिजियोथेरेपी करानी चाहिए, उसके बाद जेन्युइनली बहुत अच्छा लगता है। मतलब आप उसके बाद फिर अपने आप को और वो बढ़ा सकते हो, अपना वर्कआउट इंटेंसिफाई कर सकते हो।